अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं साबूदाने के वड़े। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे 6 से 7 आलू लिए हूँ। आलू को बॉईल करेंगे 2 से 3 सीटी आने तक का। दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने 1 मुट्ठी सेंग ली हूँ। सेंग को अच्छे से भून के उसका छिलका निकालेंगे। कच्चा सेंग है। यहाँ पे देखिए आलू जो है वो हमारे बॉईल हो चुके हैं। इसको छिलका निकाल के इसे हम मैश करेंगे अच्छे तरीके से। दूसरी तरफ सेंग को क्रश करेंगे सिलबट्टे में डाल के और आलू के बैटर में डालेंगे अच्छी तरीके से। ये थोड़ा मोटा होना चाहिए सेंग। दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने 2 से 3 मीडियम साइज़ के कांदे को चॉप कर ली थी बारीक सा। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। अब आप जितना स्पाइसी खाते हो। कोतमीर डालेंगे धो के। यहाँ पे साबूदाने को मैंने 2 से 3 घंटे के लिए भिगा के रख दी थी। उसमें डालेंगे नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे अपने हाथ को अच्छी तरीके से धो के थोड़ा सा गीला करके आप इसे बनाइए। मैंने यहाँ पे राउंड शेप का भी बनाई थी और गोल का भी बनाई थी। इसे गोल्डन फ्राई में तक का फ्राई कीजिए। उसे